हाय सांग मैंने जय जगन्नाथ आपण मानक आ गोटे नुआ फेसबुक आपण मानक स्वागत जनाऊँ आपण मानक प्रिय शशांक आउमी कही मुझे सबुदिन कुकुड़ा भिडियो अपडेट नहीं आसी तो गोटे दिन छाड़ी गोटे दिन अपडेट आणुची आज आम कुकुड़ा होगा 5 दिन आ 5 दिन में आपण मैंने देखिपे कुकुड़ा छुआ केते आक्टिव अच्छा आमर फास्ट दिन केते कम देखा सेकेंड दिन देखिपे आज पूरा भरा भरा देखा पूरा जगटा जी एरिया कुकुड़ा रही आमर तसु पकईलु तसु मतलब कुंडा नुहे से जो आसे नड़िया कतारू तैयारी नड़िया कतारू जो आसे युड़ा तो पकईच यार भी वीडियो आप आगू देखिए तो 5 दिन जगह आमर कुकुड़ा मान कौन दिया राति टाइम रे दिया आमर दाना तो जमी खाऊँ सेमती खाऊँ राति टाइम दिया आमर भीमेराल देख पाते आपने राति टाइम दिया भीमेराल 100 बाड़ को 5 ml लेखा भीमेराल दि जाऊँगी आ मॉर्निंग रे दिया जाऊँगी ए पाउडरटा दिया कहीं कुकुड़ा को ज्वर हेनी ठंडा हेनी से पाउडर दि जाऊँगी कुकुड़ा मानक तो आपण मानक टोटल सब अपडेट आनी धीरे धीरे सब सब किसी अपडेट आनी आउ किछि दिन पर आम कुकुड़ा फार्म रे माने से तसु ही पड़ो तो 4 इंच लेखा मोटर तसु पड़ो एत मोटर तसु पड़ो तार भी वीडियो आपण मैंने आगू देखिए कम पड़ी पेपर पड़ता आपण मतलब देखिए वीडियो रे गोटे कुकुड़ा छुआ कौन हो देखिया ये छुआ मैंने ना राति बेले बेले गोटे कुकुड़ा ठंडा होती ठंडा भी से माने पारालिस टाइप देख पाते ये कुकुड़ा छुआ देख पाते आप ये बचीगनी लगुनि मत बचला भाया एमती एमती ठंडा हो कि छोट छोट छुआ एमती कटि जाती गोटे पानी दबा देखिए पानी पीब कि नहीं देख पाते पानी पी छोट छोटा 7 ରୁ 8 दिन पर्यंत कुकुड़ा को जगीदेला आ किसी टेंशन नहीं गोटे वैक्सीन है किसी टेंशन नहीं कुकुड़ा मैंने सब फिट एंड फाइन रहे देख पाते के आक्टिव अच्छे से आक्टिव ही रहे आ 5 दिन जाक कुकुड़ा को बहुत जगिया पड़े बहुत केयर ना पड़ो यदि रात न जगे से ऊपर शोक मरीजे किसी छुआ तो से लगे रात निद्रा जगिया भी पड़ता है कुकुड़ा किसी है बास ठंडा हो ठंडा मेडिसिन दिहला भी एत जगिकी कौन कर तो किसी करहबनी देख पाते गोड़ भी केते मोटा हो गला 5 दिन ना गोड़ केते मोटा देखा कुकुड़ा छुआ केमी आक्टिव अच्छे आप वीडियो ही देखिए जानीपारे तो जो मैंने कुकुड़ा दरकार मैंने कौन कि आपत सस्तार कुकुड़ा देवेनि आपण थे कंटाक्ट करूँ आम सागर विजिट करूँ तले डिस्क्रिप्शन नंबर अच्छी मैं जिते कुकुड़ा वीडियो देखते सब डिस्क्रिप्शन नंबर अच्छी थोड़ा गोटे टाइम आम सहित विजिट करूँ कुकुड़ा गतर दाना पर्यटन सब जगह आम आपण जगेबू थोड़ा कंटाक्ट करके देख बहुत सुविधा भी जी गोटे दिन रात दिन छुआ ने ना बहुत सुविधा देवु आपण मैंने भावी नी से सस्तार आप कुकुड़ा जोगेदेवु वैक्सीन केमी हम कौन हम सब किसी वीडियो आसो वैक्सीन हम 7 दिन में वैक्सीन हम आज 5 दिन होगा काली गोटे दिन पहर दिन वैक्सीन हम वैक्सीन वीडियो भी मुझे देखेबी कौन केमी वैक्सीन हुए कौन ना तार भी वीडियो मुझे आपण देखेबी तो एमती आम सहित यूट्यूब रे जोड़े रही था चैनल को सब्सक्राइब करूँ और बेल आइकन को ऑल सेट रखु जोड़े रुहतु कुकुड़ा विषय सब किसी अपडेट आसो आ गोटे कुकुड़ा आम 4टा गोड़ अच्छे आपने पूर्व वीडियो देखी से कुकुड़ा मान भर कौटे अच्छी तो खोजिले मिल से कुकुड़ा बहुत आर्थिक अच्छी 4टा गोड़ तार
चलतु एबे देखा तसु आमर केमी पकाउलु तसु पका देखिया तापर पुणी आपण मैंने नेक्स्ट वीडियो पुणी अलग किसी वीडियो मैंने नेक्स्ट वीडियो अलग किसी अपडेट पाइबे कुकुड़ा प्रति जमी आज देखिए आपको भिमराल देखिए गोटे पाउडर दिया ताकू देखिए केमी ठंडा नापी सका से पानी में मिक्स हो दि जाए। तो पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे तो आपण तसु केमी पड़े से देखूँ। तो पुणी नेक्स्ट वीडियो देखा आम ये भाई ये है लाइक तो जो बुलेगा नोड़े होता वो बुरा वो आको जो न होला घरे तो ये करे ओदा अछि ओला तो जो पूरा चुना चुना करबा छातर को दे दे बुझि ए दिन तो नागी बनी ना चारि व्यस्त अछि ना पड़ू अखा नहीं दिबो आई अने अखा दे कम ना बु अने अने तो हाथ पाइबे यही ओरा रे पके फूड कर ए बांस काठल ना नहीं दिने काई रखे ना सेटिंग ला सारा के ऊपर काटी ले तो ये मॉड्यूल ये होगी तो गोटर खेले देबे तो इतना जो दाना भितरू भाजी भीतर को भाइरल है वीडियो ये 4 इंच रे दिया हबो पूरा टोटली फार्म रे ना हाँ हफ्ता थरे खेला हो ना डेली खेला हो हाँ सकाल हाँ न खेले ठंडा धरी पड़े ये तो खेला ना तो मुंडे को आज आपण मैंने देखिले कि केमी कुकुड़ा छुआ आम तसु पकाउलु कुकुड़ा छुआ पाखे कुकुड़ा छुआ को कौन दौलू पीवाई राति टाइम सकाल टाइम कौन सकाल टाइम को मेडिसिन दौलू भी देखिले आपण मानक आ भिमराल दौली से भी देखिले आपण मानक तो एमती मो सहित जोड़े रुहतु आपण कुकुड़ा बहुत भल भल अपडेट भी पाइबे आपण मैंने मुझे जस्ट मैंने कुकुड़ा भिडियोटा स्टार्ट कर आगे भल भल वीडियो करी आपण मैंने एमती जोड़े रुहतु चैनल को सब्सक्राइब करूँ बहुत सारा सपोर्ट करूँ रही पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे टाटा बाय बाय जय जगन्नाथ।